तो सबके जय मसीह आई हमारे बाबू के 4 साल से हम दवाई कराते मार गई हैं और मैं आई हमारे बाबू सही हो गए ना दवाई बंद हो गई है खांसी से परेशान रहता रहा सांस फूलने से। ये बालक जो है कि सांस फूलने के भी और खांसी का भी प्रॉब्लम था। ये बालक के खांसी और सांस फूलने का अनेक जगह ले जाकर दवा कराई, इलाज कराई, लेकिन कहीं से छुटकारा नहीं मिला। लेकिन जब यहाँ आई तो प्रभु यीशु मसीह ने इन्हें चंगा कर दिए बालक को। हालेलुया। कौन चंगा किया? अभी परेशानी नहीं है, अभी परेशानी नहीं है। हालेलुया। यीशु ने चंगा किया। हालेलुया। देखिए हमारा यीशु डॉक्टरों का डॉक्टर है, वो वैद्यों का वैद्य है।